नमस्कार दोस्तों, मैं गजेंद्र आप सभी का स्वागत करता हूं टेकी गजेश के एक और फ्रेश न्यू एपिसोड में। दोस्तों आज मेरे पास में है ऑनर का 7C। हम करेंगे इसकी अनबॉक्सिंग, हम चेक करेंगे क्या है इसके बॉक्स कंटेंट और कैसा है ये फोन। ये जो अनबॉक्सिंग वीडियो है ये मैं थोड़ा सा लेट बना रहा हूँ। ये एक्चुअली फोन काफी टाइम से मार्केट में अवेलेबल है और अमेजोन पे काफी टाइम से था, लेकिन मेरे पास ये जो फोन है ये रिटेल यूनिट है जो कि अब ऑफलाइन मार्केट में भी आपको मिल जाएगा। तो चलिए करते हैं वीडियो की शुरुआत। दोस्तों ये है ऑनर 7C का बॉक्स रेगुलर ऑनर के सारे फोन के जैसा ही है। इसका जो कलर जो ब्लू जो सब फोन में आता है वही है। ऊपर लिखा है यहाँ पे ऑनर 7C, राइट साइड में भी फोन का नाम लिखा है, लेफ्ट में भी वैसा ही है। नीचे की बात करूँ तो यहाँ पे IMEI के कुछ यहाँ पे टैग्स हैं, स्टिकर है। ये मेड इन इंडिया बॉक्स है। यहाँ पे लिखा है इसमें 4GB रैम है, 64GB स्टोरेज है। कलर जो है फोन का ये ब्लू है, सार वैल्यूज लिखी है फोन की यहाँ पे। फोन के नीचे अगर देखें तो यहाँ लिखा है 13 मेगापिक्सल प्लस 2 मेगापिक्सल का डुअल लेंस कैमरा। इसमें है फास्ट फेस और फिंगर अनलॉक। यहाँ पे आपको स्क्रीन साइज लिखा है 15.2 सेंटीमीटर। इसका जो एस्पेक्ट रेशियो है वो है 18:9। यहाँ पे एंड्रॉइड 8.0 मिलेगा आपको। फिर ये फोन की कुछ स्पेसिफिकेशंस हैं, ये मेड इन इंडिया है। तो चलिए फटाक से इसको ओपन करते हैं और चेक करते हैं बॉक्स के अंदर क्या है। तो दोस्तों यहाँ बॉक्स के अंदर सबसे ऊपर रखा है हमारा मेन फोन यूनिट। इसे एक बार रखते हैं साइड में और चेक करते हैं बॉक्स के अंदर और कंटेंट क्या है। यहाँ पे एक ये है सिम इलेक्टर टूल, ये है इसका एक एनवेलप। इसके अंदर देखते हैं क्या है। इसके अंदर इसका एक ये स्क्रीन गार्ड आपको देके रखा है, साथ में फ्री मिलेगा। ये कुछ पेपर वर्क है इसका, इनको रखते हैं एक बार के लिए साइड में। और इसके अंदर नीचे है इसका ट्रैवल एडेप्टर जो कि है 5W 2A कैरेक्टर है इसके अंदर। और इसके अंदर जो केबल है ये मिनी USB, रेगुलर मिनी USB है, टाइप C इसमें नहीं मिलेगा आपको। तो ये सब एक बार रखते हैं साइड में और चेक करते हैं फोन। तो दोस्तों ये है हमारा मेन फोन यूनिट। मैं बात करूंगा इस फोन की फिजिकल डायमेंशंस की, तो इसकी हाइट है 158.3 मिलीमीटर, इसकी वेट है 76.7 और इसकी जो थिकनेस है वो है 7.8 mm। तो काफी स्लीक है फोन, काफी अच्छा लग रहा है दिखने में। तो इसका जो वेट है वो है 164 ग्राम, तो आपको ज्यादा हैवी नहीं लगेगा आपके फोन में। फोन के फ्रंट की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे है इसका फ्रंट कैमरा, ये है इसका ईयर पीस, फ्रंट में डिस्प्ले है और नीचे यहाँ पे ऑनर की ब्रांडिंग है। राइट साइड की अगर मैं बात करूं तो इसमें है पावर बटन और ये है वॉल्यूम रॉकर्स। फोन के ऊपर की तरफ एकदम क्लीन है। लेफ्ट साइड में अगर मैं देखूं तो फोन के यहाँ पे है सिम ट्रे और बाकी कुछ नहीं है। चलिए सिम ट्रे देखते हैं क्या है इसके अंदर। देखिए फोन के अंदर ये जो सिम है ये इसमें आप डुअल सिम प्लस एक मेमोरी कार्ड अलग से लगा पाएंगे। हाइब्रिड स्लॉट नहीं है, यानी वो आपका एक सिम के जगह रिप्लेस करके मेमोरी कार्ड लगाने वाला वो सिस्टम नहीं रहेगा। यहाँ पे 2 सिम और एक मेमोरी कार्ड अलग से लग सकता है फोन के अंदर। फोन के नीचे की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे है हेडफोन जैक, ये है इसका चार्जिंग पोर्ट, ये है इसका मेन माइक्रोफोन और यहाँ पे स्पीकर ग्रिल्स हैं। फोन के पीछे अगर देखें तो यहाँ पे डुअल कैमरा सेटअप है, ये है इसका LED फ्लैश, यहाँ पे एक नॉइज कैंसिलेशन के लिए सेकेंडरी माइक भी दिया है और ये है इसका फिंगरप्रिंट स्कैनर। पीछे ऑनर की ब्रांडिंग है और नीचे बहुत छोटा छोटा लिखा है मेड इन इंडिया और फिर लिखा है मॉडल नंबर। मैं बात करूं फोन की डिस्प्ले की, जिसके अंदर आपको मिलेगा 5.9 इंचेस का IPS LCD पैनल। इसका जो डेंसिटी है वो है 269 ppi। इसका एस्पेक्ट रेशियो 18:9 है। ये नॉच वाला डिस्प्ले नहीं है, रेगुलर जो डिस्प्ले है वैसा ही है। थोड़े थोड़े बेजल्स हैं साइड में फोन के। ये फोन का जो डिस्प्ले पैनल है ये HD पैनल है, फुल HD नहीं है, पर इसके कलर्स काफी ब्राइट हैं तो आपको ज्यादा दिक्कत नहीं होगी। दोस्तों बात करें फोन के कैमरा की तो इसमें बैक में आपको मिलेगा डुअल कैमरा सेटअप। जो मेन कैमरा यहाँ है ये है 13 मेगापिक्सल का f2.2 कैमरा। ये दूसरा कैमरा जो है ये है 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसिंग कैमरा, यहाँ पे आपको फ्लैश मिल रहा है। फ्रंट कैमरा जो है वो है 8 मेगापिक्सल का f2.0। चलिए अब जरा इसका कैमरा इंटरफेस चेक करते हैं। ऐप देखिए बैक में जो है इसमें आपको HDR, पेनोरमा, फिल्टर, वाटरमार्क और वीडियोस के कुछ ये मोड अलग अलग मिल जाएंगे। एक फोटो का सैंपल देखिए, फोटो में काफी सही क्लैरिटी है। बात करें फ्रंट कैमरा की तो इसका जो फ्रंट कैमरा है ये काफी वाइड एंगल है और इसकी जो क्वालिटी है देखिए ये भी ठीक है। बहुत ज्यादा शार्प तो नहीं आ रही फोटो, लेकिन ठीक है कैमरा इसका। चलिए चलते हैं फोन की सेटिंग्स में। मैं बात करूं फोन की स्टोरेज की तो ये जो ऑप्शन मेरे पास में है ये 4GB रैम और 64GB ऑप्शन वाला है, स्टोरेज वाला है। इसमें से आपको 54.44GB का स्टोरेज फ्री मिल रहा है। मैंने कुछ फोटोज खींच लिए हैं तो ऑलमोस्ट 54 के आसपास आपको फ्री मिलेगा इसमें से। अब चलते हैं हम यहाँ पे सिस्टम में
अबाउट फोन में चेक करते हैं। देखिए इसमें आपको मिल रहा है EMUI 8.0, एंड्रॉइड वर्जन भी इसमें आपको मिल रहा है 8.0। CPU इसके अंदर जो है ये है स्नैपड्रैगन का 450 जो कि एक ऑक्टा कोर प्रोसेसर है। इसमें आपको ग्राफिक के लिए मिलेगा एड्रीनो 506। उसके अलावा इसमें जो सिक्योरिटी पैच है ये 1 मार्च 2018 का है। अब चलिए फोन के फिंगरप्रिंट और फेस अनलॉक को चेक कर लेते हैं। पहले मैं चेक करता हूँ फेस अनलॉक। मैंने मेरा फेस रजिस्टर कर दिया है इसके अंदर। इसका फेस अनलॉक बहुत ज्यादा फास्ट नहीं है, लेकिन ऐसा कुछ प्रॉब्लम भी नहीं हो रही है। बस ये हाफ ए सेकेंड शायद ले रहा है, 1 सेकेंड करीबन ले रहा है ये अनलॉक करने में। अब चेक करते हैं फिंगरप्रिंट को। तो देखिए फिंगरप्रिंट का भी वैसा ही है। मुझे लग रहा है ये इन्होंने डेलिबरेटली ऑनर ने ऐसा किया है इसमें, पर हाँ कुछ प्रॉब्लम नहीं है, हर बार ये रीड कर पा रहा है आराम से। देखिए फोन की साउंड चेक करते हैं। तो फोन की साउंड भी ठीक है, ज्यादा बहुत लाउड तो नहीं लेकिन ठीक है फोन की साउंड भी। इस फोन की जो बैटरी है ये 3000 mAh की बैटरी है, जो कि मुझे थोड़ी सी कम लगी। बैटरी का शायद आपका पूरा दिन अगर आप हेवी यूज करते हैं तो आपको शायद थोड़ी सी प्रॉब्लम हो उसकी बैटरी से। एक और चीज इस फोन के लिए, देखिए इस फोन में आपको FM रेडियो भी मिल रहा है, जो कि आज नॉर्मली सारे फोन आजकल ये सब चीजें नहीं देते हैं। ये FM रेडियो वगैरह नहीं मिलेगा आपको, जो कि इस फोन में आपको मिल रहा है, जो कि काफी अच्छी बात है। फोन के 4 कलर ऑप्शंस मार्केट में अवेलेबल होंगे, रेड, ब्लू, ब्लैक और एक गोल्ड। तो दोस्तों ये था ऑनर का 7C। अगर आपके कोई क्वेश्चंस हैं फोन के बारे में या कोई सुझाव है वीडियो के बारे में तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो आप इसे लाइक करो, शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना, क्योंकि ऐसे ही वीडियो मैं आपके लिए लगातार लेके आता रहता हूँ। थैंक यू सो मच।